हम इसकी सॉस बना रहे हैं। ये मैंने केचप ली है, देख सकते हैं। इसके अंदर मैं आधी टीस्पून ये रेड चिली डाल रहा हूँ कूटी हुई। चूल्हा मैंने बंद कर दिया, एक साइड हो गया हमारा। इसके ऊपर हम लगाएंगे केचप अच्छी तरह इसको ब्रश की मदद से। ये मेयोनीज लगा रहा हूँ मैं थोड़ी सी, बाद ये मैं चिकन लगा रहा हूँ ऊपर। उसके बाद ये शिमला मिर्च इस तरह काटनी है, ये सजावट के ऊपर रख देंगे, ये अच्छी लगती है। प्याज रख देंगे इस तरह हिला के। उसके बाद हम ऑरिगेनो इसके ऊपर डाल देंगे इस तरह खूबसूरती से, हाथ से फैला देंगे। उसके बाद हम चीज डाल देंगे, ये श्रेडेड की चीज है, देख सकते हैं आप। आंच आपने बिल्कुल स्लो रखनी है। और मैं ये तवा मैंने गरम किया, ये ऊपर रख दूंगा इसके ऊपर। इसको हम 10 मिनट रखेंगे, उसके बाद इसको देखेंगे। इसको 10 मिनट हो गए हैं, हम इसको चेक कर लेते हैं किधर पहुंचा हमारा ये पिज़्ज़ा। माशाल्लाह लुक देखें, बहुत अच्छा ये तो बन गया है माशाल्लाह। और नीचे से भी इसने छोड़ दिया फ्राई पैन, देखें। तो अब हम इसको उठा कर देखते हैं, नीचे से बिल्कुल तैयार हो गया। तो इसको हम प्लेट के अंदर निकाल लेते हैं। तो ये नाज़रीन आप देख सकते हैं, ये हमने काट दिया है और कितना अच्छा लग रहा है। नीचे से भी हमारा कुक हो गया है माशाल्लाह, बहुत अच्छा लग रहा है। आप इस तरह बनाएं हमारी रेसिपी। अगर हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। कमेंट में हमें बताना कि हमारी रेसिपी आपको कैसी लगती है। तो इसके साथ यूसुफ कुकर खाना दे इजाजत। अल्लाह हाफिज।